तो हेलो गाइज, कैसे हैं आप सभी लोग। वेलकम टू माय न्यू पबजी वीडियो। तो गाइज, आज मैं आप लोगों के लिए बड़ा थक थका के उठ बिठा के पता नहीं की कुछ करके एक मैप लेके आया। वो मैप ही है ਤੇ ਕੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਨੀ ਮੀਮ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬੰਦਾ ਮਾਰੋਗੇ ਉਦੋਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਮੀਮ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਸੇ ਨਿਕਲਣਗੇ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਉਹ ਮੈਪ ਲੱਭਣਾ। ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਗਾਇਜ਼ ਮੈਂ ਮੈਪ ਲੱਭਣਾ ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਓਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਨਾ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲੋ ਹੀ ਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਮੈਪ ਇੱਥੇ ਜਾ ਤੁਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਫਨੀ ਸਾਊਂਡ। ਫਨੀ ਸਾਊਂਡ ਲਿਖਣਾ ਹੈ। ਉਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਭਰਾ ਦੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਥੋੜੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਗਿਆ ਮੈਪ? ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਪ ਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਇੰਜ ਇਹਨੂੰ ਦਬਾਉਣਾ ਹੈ, ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਚਲੋ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰੋ ਜ਼ਰਾ। ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਪ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨੀਆਂ ਬਸ। ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਆਵਾਜ਼ ਚੈੱਕ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮਾਰਾਂਗਾ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ। ਓਹੋ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ। ਲੱਤਾਂ ਫੜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਸੁਣ ਲਓ। ਲੱਤਾਂ ਫੜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋਵੋਗੇ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। जी तुसी भी फनी मैप खेलना है तो मैं लिंक का कोड पा देवांगा, मैंने जा खेल सकते हो। तो एंड विच के फनी क्लिप हुई है। ओह माय गॉड यार, की हो गया जो बंदा ही नहीं मारदा। वो हो रहा है तेरे। ए हेलो किधर। ओह माय यस यार, साडे कोल तो बंदा ही नहीं मारदा। ओह माय गॉड देने हूं। अरे तू पीछा कर रहा है? बंदा ही नहीं मारदा पे साडे कोलों। हाए ती करी के बंदा मारिया सिर्फ। देखना तुहानू मैं एक आवाज सुनाना। ए लत्तां बड़ी देने यार, किन्ने मैप बनाता एडा फनी मैप। मैं ते इंदियां आवाज़ां सुन के हैरान हो गया। जी तुसी भी खेलना चाहते थे ले आया खोप यार, ये लीव क्यों कर? ओह माय यस ना मजेगा तो मैप है। ए उसको ओह माय यस किल नहीं कर तेरी ऐसी की तैसी। ओह माय यस फिर इन्हें जाल किल कट लगा। ओह माय यस यार ऐसे हुन गलत गल है यार। की करदा की पिया मेनू पता नहीं। लत्तां फड़ी ओह माय गॉड यार। ओह माय यस फनी मीम्स आ रही हैं। मुझे तो बहुत मजे का मैप लगा। अगर लोगों को भी मजे का लगा तो लत्तां फड़ी ये चेक करना बस आपको। मारी है यार, ये तो बहुत गलत है यार। उसको मार के सारे किल निकाली जा रहा है। ओह माय यस फिर पीछे लेके बैठा हुआ चल तेरी ऐसी ही रही यार। लत्तां फड़ी मैं पे आ रहे थे खेलने चला तू अल्लाह पै गई। आए मैं आया फड़ मैनू आई लम्बे पे आई। हरकत देखो लत्तां फड़ी यार। ऐ ते हुन गलत गल है यार। केड़ा है क्या यार? ना करो तुसी तो ओनू मार के सारे किल कड्डी जा रहे हो यार। ਅਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਖੇਲਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਖੇਡ ਦਿਓ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਲੱਤਾਂ ਫੜੀ ਇਹ ਤੇ ਹੁਣ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਨਾ। ਆਇਓ ਫਿਰ ਫੜ ਲਓ ਮੈਨੂੰ ਵੀ। यार ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹੋ। ਚਲੋ ਛੁੱਟੀ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕਿਲ ਕੱਢਣਾ। ਫੜ ਫਿਰ ਆਏ
सीधा बच गया। फिर बच गया, टीका मार दी तेरी, मेरे मुंह कुछ सुनना। Oh my yes. फिर किल कटी जा रहा है। ये लेवल आया। ओए किंज नहीं बजी। ओए लम्बे पै के किल कटन दे है, एडी भी अकल नहीं। ओए नहीं मरिया नहीं, फिर आया कटन किल। गया फिर गया फिर गया फिर गया। ए ओ चल मर जा, किडियां को मारा। फड़ी फड़ी अन्नू फड़ी सबसे पहले, एने की दिमाग खराब किया है मेरा यार। की लम्बे पै के तेरे को वजनी बोली एक से ना बोटियां नु खेलना भी नहीं आंदा। ए वेख रहे हो हरकतां, एनी तुसी हरकतां बस वेख लो। एनू स्लैड दा पता चल गया, हुन स्लैडां ने मारनी है। शिट बच गया। आई फिर मैं ओए फिर चल है आपका भाई विन कर गया है। जियो जियो मसले। तो गाइस ये था हमारा आज का मैप। उम्मीद है कि आपको ये मैप बहुत ही प्यारा लगा होगा। अगर प्यारा लगा है तो आपने इस मैप को खेल के ज़रूर देखना। मैं आपको इस मैप का नेम वगैरह मैं सब कुछ बता देता हूँ। आपने सिर्फ यहाँ पे जाना है, यहाँ पे जाके आपने लिखना है फ़नी साउंड 1v1v1। ये मैप आएगा, ये देख लें, ये फ़नी साउंड के लिखा होगा। आपने ये मैप खेलना और खेल के मुझे कमेंट में लाजमी बताना कि आप लोगों को मैप कैसा लगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।